हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरा नाम है संजीव और आप देख रहे हैं शर्मा टेक। आज इस सेमी मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में बात करेंगे जो कि रेड गियर का है। एंड सबसे पहले इसकी अनबॉक्सिंग देख लेते हैं। ये रहा कीबोर्ड और मुझे तो काफ़ी प्रीमियम लगा। इसके अंदर एक हमें और स्टिकर मिल जाएगी इसकी ब्रांडिंग के साथ। इसका जो केबल है वो काफ़ी मुझे अच्छा लगा, प्रीमियम टाइप, क्योंकि ये ब्रेडेड है और विद कैपेसिटर के भी साथ आता है। इसमें कैपेसिटर मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। USB A टाइप के साथ आता है और सिल्वर कोटिंग के साथ। ये 7 कलर्स एंड 19 एंटी घोस्ट कीज़ के साथ आता है। इसका एक और वेरिएंट आता है जो 3 कलर्स के साथ आता है ओनली, बाकी सारे फीचर्स सेम रहते हैं। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, दोनों का लिंक डाल दूंगा, आप चेकआउट कर सकते हैं। ये कीबोर्ड विंडोज़ और मैक दोनों के साथ सपोर्टेड है। ये कीबोर्ड विंडोज़ लॉक की सपोर्टेड है। ये रहा इसका एक बेसिक स्पेसिफिकेशंस। चलिए इसको ऑन करके चेक करते हैं। इसको ऑन करने के लिए जस्ट एक ऊपर में स्क्रीन लॉक जहाँ पे लिखा हुआ है उसको आपको प्रेस करना है, ये ऑन हो जाएगा। और वहीं से आप इसको कलर को चेंज कर सकते हैं। इसकी ब्राइटनेस चेंज करने के लिए आपको फंक्शन की प्लस, पेज डाउन और पेज अप बटन को प्रेस करना पड़ेगा, जैसे मैं कर रहा हूँ। और अगर आपको इसको ब्रीदिंग मोड में डालना है तो ये फंक्शन ही दबा के आपको स्क्रीन लॉक को दबाना पड़ेगा। ये देखिए इसका ब्रीदिंग इफेक्ट आपको चालू हो गया। बस एक ही इफेक्ट आपको इसमें मिलेगा, ब्रीदिंग इफेक्ट। और आइदर आप इसके कलर को चेंज करके आप कंटिन्यूसली ग्लो करेगा वो। राइट साइड में आपको 3 इंडिकेटर्स मिल जाएंगे जो कि ब्लू कलर के साथ ही है ओनली। एक नंबर लॉक, दूसरा ये कैप लॉक्स एंड एक है विंडोज़ लॉक करने के लिए। लाइक गेम खेलते समय विंडोज़ बटन प्रेस नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपको भी पता है वो गेम मोड से निकल के विंडोज़ मोड में आ जाता है, स्टार्ट मोड में। तो वो लॉक करने के लिए यहाँ पे एक पर्टिकुलर फंक्शन दिया गया है। बाकी इसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है, मुझे तो पर्सनली अच्छी लगी। ऊपर की साइड ये एल्युमिनियम प्लेट के साथ आता है जो कि मुझे तो काफ़ी अच्छा फील हुआ। मेटालिक फिनिश है ये। और अगर बैक साइड की बात कर लें तो मैं आपको दिखाता हूँ। बैक साइड ये प्लास्टिक बिल्ड के साथ आता है, बट वो भी काफ़ी अच्छा है। ऐसा कुछ नहीं है कि वो नॉर्मल सा प्लास्टिक, चीप सा प्लास्टिक है। ये प्लास्टिक की क्वालिटी भी अच्छी है। ये ऊपर के साइड में 2 आपको टिल्ट फ्लिप मिल जाएंगे जिसके थ्रू से आप कीबोर्ड को थोड़ा टिल्ट करके यूज़ कर सकते हैं। इसकी ब्रीदिंग इफ़ेक्ट काफ़ी अच्छी लगी मुझे। इसमें ये जो इंडिकेटर लाइट्स है, जो 3 इंडिकेटर लाइट है ब्लू कलर के साथ, ये आपको काफ़ी इरिटेट करेंगे। अगर आप डिम लाइट में काम कर रहे हैं या अंधेरे में काम कर रहे हैं तो ये आपके आँखों में चुभेगा। तो इसको आपको ब्लॉक करना होगा। इधर आप स्टिकर लगा के, कुछ भी लगा के आप इसको ब्लॉक कर दो, देन यू कैन यूज़ इट। बेसिकली ये एक सेमी मैकेनिकल कीबोर्ड है, बट ऑलमोस्ट आपको ये मैकेनिकल कीबोर्ड जैसा फील दे देगा।
तो गाइज़ इस वीडियो में बस इतना ही। बाकी आप लोग कमेंट सेक्शन में बताओ अगर कुछ मिस हुआ हो तो। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड थैंक यू।